Good morning, students. How are you all? I hope you all are fine. Today we are going to do the back exercise of chapter 9, comparison of adjectives. Okay, so in today's class we will do the back exercise. So let's get started. Fill in the blanks with correct form of adjectives. So in this you have to write the correct form of adjectives. Okay, adjective, what is an adjective? Adjective is that which tells the quality of a noun or pronoun. Okay, so we have already discussed that there are three types, like positive, comparative and superlative forms of adjectives. Okay, so first thing you need to remember is that if you want to use superlative degree, the should be there. Okay, and comparative degree will come if there is a comparison between two. If more than two, then superlative. If than, than is there, then you can use comparative. If the is there, then you can use superlative. Okay, my brother is the dash in the family means there is a comparison among more than two person. Okay, more than two person. So we will use superlative degree, so tallest, and you can see the here. Okay, likewise you have to fill this. Let me give one more example. They went by train as it is dash than the car. So now there is a comparison between two object, train and car. That means we will use comparative degree, and you can see than, than than here. So faster will come. Okay, third, my drawing is dash, Meeta's is dash than mine, but Ritu's is the dash. So my drawing is good because there is no comparison. That means you have to use positive form. Meeta is dash than mine. Now there is a comparison between Meeta's drawing and my drawing. So comparison between two objects, so you will use comparative degree, and you can see than here. Okay, so use comparative degree of good, better. Okay, but Ritu's is the best. Why? Because we can see the here, so you have to use superlative degree, and there is a comparison between more than two person. Meeta's drawing, my drawing and Ritu's drawing, so more than three. That's why you have to use superlative degree. Okay, so likewise you have to do. तो बच्चों आज जो है आपको हम क्या करवाएंगे, करेक्ट फॉर्म ऑफ एडजेक्टिव आपको फिल करने हैं. तो हमने तीन फॉर्म ऑफ एडजेक्टिव पढ़े थे, पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव. पॉजिटिव का तो तब यूज़ करना है जब किसी भी चीज़ के बीच में कोई कंपैरिजन ना हो, ठीक है. कंपैरेटिव का तब यूज़ करना है जब दो चीज़ों के बीच में कंपैरिजन हो. सुपरलेटिव का तब यूज़ करना है जब दो से ज़्यादा चीज़ों के बीच में कंपैरिजन हो. कंपैरेटिव तब यूज़ कर सकते हैं, उस वर्ड में ना देन भी आएगा. सुपरलेटिव को हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं अगर द आए, ठीक है. जैसे कि माय ब्रदर इज़ द डैश इन द फैमिली, तो भाई की कंपैरिजन पूरी फैमिली मेंबर्स के साथ हो रही है, तो दो से ज़्यादा है, तो सुपरलेटिव डिग्री का यूज़ होगा. और आप यहाँ पे द भी देख सकते हो, इसलिए द टॉलेस्ट, ठीक है. उसके बाद आपको देखना है अगला एग्जांपल, दे वेंट बाय ट्रेन एज इट इज़ डैश देन कार. अब दो ऑब्जेक्ट के बीच में कंपैरिजन है, ट्रेन और कार के बीच में, तो कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ होगा, और देन लगा हुआ है तो आप इजीली समझ सकते हो, ठीक है. तो फास्टर आएगा कि ट्रेन जो है कार से ज़्यादा तेज चलती है. अब माय ड्राइंग इज गुड, मीतास इज बेटर देन माइन, बट रितुस इज द बेस्ट. क्यों? क्योंकि देखो माय ड्राइंग इज गुड किसी के साथ कंपैरिजन नहीं है, इसलिए पॉजिटिव डिग्री. मीतास इज डैश देन माइन, यानी कि मीता और मेरी ड्राइंग के बीच में कंपैरिजन है, दो पर्सन के बीच में है, तो आपको कंपैरेटिव डिग्री का यूज़ करना है, और यहाँ पे आप देन भी देख सकते हो. तो गुड का कंपैरेटिव डिग्री बेटर होता है. रितुस इज द बेस्ट, क्यों? क्योंकि रितु के ड्राइंग के कंपैरिजन मीता और मेरी ड्राइंग से हो रही है, यानी कि
3% की बात हो रही है यहाँ पे, और दा लगा हुआ है इसलिए गुड का हम सुपरलेटिव डिग्री यूज़ करेंगे, ठीक है। इस तरह से आपको फर्स्ट क्वेश्चन करना है। मूविंग ऑन टू नेक्स्ट फन विथ ग्रामर। इन द फॉलोइंग सेंटेंस एंड सर्कल द करेक्ट फॉर्म ऑफ एडजेक्टिव इन पिंक कलर। सो आपको सेंटेंस दे रखा है द लॉइन इज द है, सो यू हैव टू यूज सुपरलेटिव डिग्री। स्ट्रॉन्ग स्ट्रोंगर स्ट्रोंगेस्ट, स्ट्रोंगेस्ट इज द सुपरलेटिव डिग्री, दैट्स वाई यू हैव टू यूज दिस, बिकॉज द लाइन इज द स्ट्रोंगेस्ट एनिमल इन द जंगल। सो देर इज अ कंपेरिजन बिटवीन लॉइन एंड ऑल अदर एनिमल्स, सो मोर देन टू, दैट्स वाई सुपरलेटिव डिग्री। सो सर्कल इट विथ पिंक कलर, ओके। सेकेंड, दिस पिक्चर इज डैश देन दैट वन। सो देर इज अ कंपेरिजन बिटवीन टू पिक्चर, सो यू हैव टू यूज कंपेरेटिव डिग्री, एंड देन इज ऑल्सो गिवन हेयर, सो मोर कलरफुल यू शुड एनसर्कल दिस। देखो बच्चे, यहाँ पे यह पिक्चर उस वाले से ज़्यादा कलरफुल है, तो दो पिक्चरों के बीच में कंपेरिजन है, इसलिए कंपेरेटिव डिग्री का यूज़ होगा, और आप देन भी यहाँ पे देख सकते हो, इससे भी आपको पता लग जाएगा कि कंपेरेटिव डिग्री यूज़ होगी। इस वे में आपको ये वाला पार्ट भी करना है, ओके। मूविंग ऑन टू नेक्स्ट DIY A. Fill in the blanks with positive, comparative, superlative degrees of the following adjective. So we know that there are three forms: positive, comparative, superlative. For example, better is given, so you have to write the positive degree, good, and superlative degree, best. Okay. So likewise, first you have to read this, learn this all part. Okay, and try to fill this like cheap, cheaper, cheapest. ओके, लाइक दिस यू हैव टू फिल दिस। तो पार्ट ए में क्या करना है बेटा, आपको जो है पॉजिटिव, कंपैरेटिव और सुपरलेटिव डिग्रीज के लिए कॉलम दिए हुए हैं। अब कंपैरेटिव डिग्री दिया हुआ है बेटर, तो इसका पॉजिटिव डिग्री होगा गुड और सुपरलेटिव डिग्री बेस्ट, ठीक है। ऐसे आपको डीप का लिखना है क्या होगा, चीप का लिखना है, ठीक है। जैसे मैं आपको दिखा देती हूँ, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है ना डीप, डीप, डीपर, डीपेस्ट, तो यहाँ से देख के आपको फिल करना है, ठीक है। मूविंग ऑन टू लास्ट पार्ट बी, करेक्ट द फॉलोइंग सेंटेंस। सो यू हैव टू करेक्ट इट। अनिल इज ओल्डेस्ट देन श्याम, सो देर इज कंपेरिजन बिटवीन टू पर्सन, सो एंड देन इज ऑल्सो गिवन हेयर, सो ओल्डेस्ट विल नॉट कम, ओल्डर विल कम, सुपरलेटिव विल नॉट कम, कंपेरेटिव विल कम, सो यू हैव टू री राइट इट एज अनिल इज ओल्डर देन श्याम। सेकेंड, विजय गॉट द लोअर मार्क्स इन द क्लास, सो देयर इज अ कंपेरिजन बिटवीन विजय एंड ऑल अदर स्टूडेंट्स इन द क्लास, सो मोर देन टू, सो वी हैव टू यूज सुपरलेटिव डिग्री ऑफ लोअर, एंड द इज ऑल्सो गिवन, दैट्स मीन्स विजय गॉट द लोवेस्ट मार्क्स इन द क्लास, ठीक है। तो करेक्ट आपको ये सेंटेंस करना है, इसमें गलती है। जैसे अनिल इज द, अनिल जो है श्याम से बड़ा है, ओल्डेस्ट है, तो दो इंसानों के बीच में कंपैरिजन है और देन दे रखा है, तो यहाँ पे आपको कंपैरेटिव डिग्री ओल्डर का यूज़ करना है ओल्डेस्ट की जगह, ठीक है। तो अनिल इज ओल्डर देन श्याम। विजय गॉट लोअर मार्क्स इन द क्लास, तो विजय की मार्क्स की कंपैरिजन पूरी क्लास के बच्चों से हो रही है और दा भी लगा हुआ है, तो लोअर की जगह क्या आएगा, लोवेस्ट। विजय गॉट द लोवेस्ट मार्क्स इन द क्लास, जो कि एक सुपरलेटिव डिग्री है। सो लाइक वाइज यू हैव टू फिल दिस, ट्राई टू फिल इट यूर सेल्फ एंड देन यू कैन मैच इट फ्रॉम द PDF दैट आई विल सेंड, ओके। सो आई होप यू अंडरस्टूड टूडेज क्लास। थैंक यू सो मच, हैव ए नाइस डे, बाई।